कॉकटू कोई मामूली चिड़िया नहीं होते। अपने खूबसूरत सफेद पंखों और मशहूर कलगी के लिए जाने जाने वाले ये सुंदर जीव पार्टी की जान होते हैं। बहुत मिलनसार होते हैं, बातें करना पसंद करते हैं और आवाजों की नकल भी करते हैं, यानी मनोरंजन की कोई कमी नहीं। और अब सुनो असली जादू, ये 60 साल से भी ज्यादा जी सकते हैं। सोचो, एक ऐसा दोस्त जो जिंदगी भर साथ रहे। और ये सिर्फ पालतू जानवर नहीं है, ये अपने इंसानी साथियों के साथ गहरे रिश्ते बनाते हैं, परिवार का एक सच्चा सदस्य बन जाते हैं। तो तैयार हो कुछ पंख वाले मजे के लिए? उस सब्सक्राइब बटन को दबाओ और हमारे झुंड में शामिल हो जाओ।